इसे बोलते हैं मैगजीन। इसको डालते हैं इधर ऐसे, और इसको बोलते हैं ट्रिगर। इस पे ऐसे उंगली रखी और तान दिया जिस पे तानना है। ट्रिगर दबाया और खेल खलास। अरे समझ गए ना माँ? अब तो इसे किसी पुलिस वाले से डर नहीं है ना? जिस फ्रैक्चर बनने से इसे खतरा था उसको तो इसने खुद ही हटा दिया। तो कहो इसे अब भी वक्त है अपने आप को पुलिस के हवाले